सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आप अपने ओप्पो के डिवाइस में जो कीबोर्ड साउंड होता है उसे आप लोग ऑन या फिर ऑफ कैसे करेंगे। ओके, सो वीडियो स्टार्ट करते उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लेना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपने ओप्पो डिवाइस में सेटिंग्स में जाना होगा और सेटिंग्स में जाने के बाद जो है आपको थोड़ा स्क्रॉल करना है। देन यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करें। ओके, देन अगेन आपको स्क्रॉल करना है। देन आपको हैप्टिक्स एंड टोन्स पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है, देखिए डायल पे टोन का और टच साउंड का। ठीक है, तो यहाँ पे सिंपल आप इसे ऑन ऑफ कर सकते हैं या फिर आप सिस्टम हैप्टिक्स को ऑन कर दीजिएगा तो आप इस तरीके से भी ऑन ऑफ कर सकते हैं अपने कीबोर्ड में। ठीक है, तो सिंपल आप इस तरीके से जो है कीबोर्ड में साउंड को ऑन या फिर ऑफ कर सकते हैं। ओके, आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।